हाय दोस्तों, ये वॉशिंग मशीन है IFB कंपनी का फ्रंट लोड 6 kg का। इसमें मोटर का प्रॉब्लम है, चेक करके आए थे कस्टमर के घर से। अभी हम इसका मोटर निकाल रहे हैं। सॉकेट चेंज हो चुका है मशीन में। आप देख सकते हैं ये मोटर का बेल्ट है जो ड्रम को घुमाता है ऐसे। ओके, ये अपना जूना मोटर है, मोटर चेंज हो चुका है। इसका कॉइल शॉर्टिंग हो गया था, इसके लिए इसको चेंज करना पड़ा। जैसे देख रहे हैं आप, ऑन कर दिया हमने, मशीन चालू हो गया। पहले से स्पिन सेलेक्ट करके रखा हुआ है, अभी ड्रम घूमेगा। देख सकते हैं मशीन चल रहा है, आ गया है, बढ़िया घूम रहा है, कंप्लीट हो गया।